आज हमारे पास आया था आईफोन 11 जिसमें लेज़र लगाने के बाद ये बैक ग्लास चेंज करना था। कुछ इस तरह से ब्लेड की मदद से ये पूरा बैक ग्लास निकाल दिया। और देख सकते हैं कितने नुकीला ग्लास है, इसे आराम आराम से निकालना पड़ता है। पूरा ग्लास चेंज होने के बाद पता भी नहीं चलेगा कि ये कभी टूटा था। देखिए ये अच्छे से फिट हो गया है, कंप्लीट हो गया है फ़ोन।